हेलो दोस्तों, आज मैं आपको सिखाऊंगा कि नेती कैसे करते हैं। उसके लिए हमें चाहिए होगा पहले थोड़ा गुनगुना पानी और फिर हमें एक नेती की बोतल और एक नेती का पाउच चाहिए होगा। नेती का पाउच आप कोई सा भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ नेती वॉश लिया है। इसका छोटा पैक लेंगे तो सिर्फ पाउच लेंगे। आप इसका बड़ा पैक लेंगे तो फिर आपको साथ में फ्री में बॉटल भी मिलेगी। फिर आपको इसमें थोड़ा गर्म पानी डालना होगा। फिर गर्म पानी डालने के बाद हम लोग इसमें ये नेती वॉश डाल देंगे। उसके बाद हम लोग इसका कैप लगाएंगे और अब हमें यहाँ पे एक नाक में ये लगाना है। फिर ऐसे पंप करेंगे, ये दूसरे नाक से निकलेगा। और ध्यान रखना, हमें सांस ऐसे लेते रहनी है मुझसे, ठीक है।